उस पे आप ऊपर जाएंगे ना तो आपको एक मंदिर दिखेगा। उसके चलते चलते भी बना सकते हैं, आइए ओके। आराम से। और पता है आपको वहाँ पे एक नदी है जिस पर लिखा है शेष नागिन। हाँ। और वो अच्छी है और बचा लेती है। हाँ। हाँ। और वो नदी कौन सा है? वो नदी जहाँ पे आप लोग गए थे ना पूजा करने, शिव मंदिर वहीं के साइड में है। जहाँ पे आप गए थे ना, यहाँ पे ऐसे था।